हेलो एवरीवन, वेलकम टू द टेक्निकल पॉइंट। आज हम लोग बात करने वाले हैं कोरोना के बारे में। जी हाँ, कोरोना के बारे में। वैसे तो आप लोग इस वर्ड से फैमिलियर हैं ही कि कोरोना क्या होता है, लेकिन आज हम लोग पैंडेमिक वाले कोरोना के बारे में ना बात करके ट्रांसमिशन लाइन में जो कोरोना होता है उसके बारे में बात करेंगे। कैसे ये फॉर्म होता है, कितने वोल्टेज पे ये इसका अक्रेंस होता है, कैसे इसको हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं, क्या इसके डिसएडवांटेज हैं, इन सब सारे चीज़ों पे हम लोग आज कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो कभी कभी जब हम लोग हाई ट्रांसमिशन लाइन के नीचे से जाते हैं तो एक हिसिंग साउंड और एक झंझनाहट की आवाज़ आती है, और कभी कभी तो साउंड के साथ साथ लाइटनिंग देखने को भी मिलता है। तो ये इंडिकेट करता है कि वहाँ कोरोना अकर हो रहा है। तो इस कोरोना की वजह से हमारे ट्रांसमिशन लाइन में बहुत सारे लॉसेज होते हैं जो ट्रांसमिशन इफिशिएंसी पे इफेक्ट करता है, हमारा एफिशिएंसी घट जाता है। तो आइए देखते हैं कि ये कोरोना क्यों हो रहा है। तो जब भी हम लोग हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू भेजते हैं तो उसकी वजह से वो ट्रांसमिशन लाइन के क्रॉस हाई इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है, और उस हाई इलेक्ट्रिक फील्ड के जनरेशन की वजह से जो कंडक्टर के क्रॉस का जो एयर होता है वो आयोनाइज हो जाता है, और उस आयोनाइजेशन की वजह से मेरा एयर कंडक्टर की तरह बिहेव करने लगता है। और जब एयर कंडक्टर की तरह बिहेव करने लगता है तो हमें वहाँ लाइटनिंग और साउंड देखने को मिलता है। तो उसी के कारण हमें कोरोना देखने को मिलता है। तो आइए देखते हैं कि समझते हैं कि कैसे होता है कोरोना। जब भी हाई वोल्टेज रहा कंडक्टर में तो वहाँ हाई इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं वोल्टेज इक्वल टू क्या होता है इलेक्ट्रिक फील्ड के रिस्पेक्ट में, इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू डिस्टेंस। तो जितना ज़्यादा वोल्टेज रहेगा तो उतना ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। जब इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा होगा तो एयर आयोनाइज हो जाएगा, कंडक्टर के अक्रॉस का एयर आयोनाइज हो जाएगा। जब एयर आयोनाइज हो जाएगा तो एयर कंडक्टर की तरह बिहेव करने लगेगा, कंडक्टर की तरह बिहेव करने लगेगा। तो इसी के कारण हमारा कोरोना अकर होता है, और जो हमें हिसिंग और लाइटनिंग की मदद से देखने को मिलता है कि वहाँ कोरोना अकर हो रहा है। और आइए फिगर की मदद से देखते हैं कि क्या होता है कोरोना। यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ डिस्चार्ज हो रहा है, यहाँ पे कोरोना अकर हो रहा है, यहाँ देख सकते हैं यहाँ कोरोना अकर हो रहा है। तो इन दो वोल्टेज है कि जिसपे हमें कोरोना अकर होता है। तो आइए आगे वाले टॉपिक पे देखते हैं कि क्या होता है वो दो वोल्टेज। तो क्रिटिकल डिसरप्टिव वोल्टेज होता है और एक क्रिटिकल विजुअल वोल्टेज होता है। डिसरप्टिव वोल्टेज वो होता है जिसपे कोरोना अकर होता है, और क्रिटिकल विजुअल वोल्टेज वो होता है जिसपे कोरोना दिखने को हम लोग को मिलता है। जैसे कि हम लोग विजुअलाइज कर सकते हैं कि वहाँ लाइटनिंग हो रहा है। तो एक वोल्टेज वो हुआ जिसपे कोरोना अकर होगा, और दूसरा वोल्टेज ये है कि जिसपे कोरोना विजुअलाइज होगा, हमें देखने को मिलेगा। अगर बात की जाए क्रिटिकल डिसरप्टिव वोल्टेज की, तो यहाँ देख सकते हैं ये एक इम्पॉर्टेंट फार्मूला है जो अक्सर एग्जाम में आता है। एम नॉट जो है ये रेगुलर सरफेस को डिनोट करता है कि मेरा सरफेस स्मूथ है कि रफ है, इसको डिनोट कर सकता है। जी को अगर देखा जाए तो ये होता है डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ, और ये जो रो आप यहाँ देख सकते हैं ये रो रेसिस्टिविटी नहीं है, ये एयर डेंसिटी फैक्टर है जो आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, और ये आर रेडियस है। और जो डी यहाँ आपको देखने को मिल रहा है वो डिस्टेंस बिटवीन टू कंडक्टर है, दो कंडक्टर के बीच की दूरी, और ये रेडियस है। तो ये फार्मूला आप नोट कर सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है। और बात की जाए क्रिटिकल विजुअल वोल्टेज की, तो इसका फार्मूला ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ आप एक बात नोट कर सकते हैं कि क्रिटिकल विजुअल वोल्टेज हमेशा ग्रेटर होगा क्रिटिकल डिस्क्रिप्टिव वोल्टेज से, ये आप नोट कर सकते हैं। और आइए देखते हैं कोरोना लॉस का क्या फार्मूला होता है। कोरोना लॉस हमेशा फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, F+25, और ये एयर डेंसिटी फैक्टर है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रेडियस होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस होता है, वोल्टेज पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिपेंड करता है। तो इन सब चीज़ों पे कोरोना लॉस डिपेंड करता है। तो आगे वाले हम लोग स्लाइड में देखेंगे कि किन किन फैक्टर पे कोरोना डिपेंड करता है, किस पे बढ़ाने से हमें क्या फ़ायदा होता है। आइए देखते हैं। जब भी कोरोना लॉस बढ़ेगा और घटेगा तो कुछ ट्रांसमिशन लाइन में जो इफिशिएंसी है घटेगा बढ़ेगा। तो ये फैक्टर है, जैसे कि हम लोग देख सकते हैं फार्मूला की मदद से
कि जब भी सप्लाई वोल्टेज को हम लोग बढ़ाएंगे तो मेरा कोरोना लॉस बढ़ता है। कोरोना लॉस बढ़ेगा तो वोल्टेज बढ़ेगा। जैसे फॉर्मूले की मदद से देख सकते हैं, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। वोल्टेज तो अहम रोल प्ले करता ही है, लेकिन वोल्टेज के बाद प्ले करता है रोल इलेक्ट्रिक फील्ड। कि जब हमने देखा कि वोल्टेज बढ़ता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ता है, और इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ता है तो कोरोना लॉस बढ़ता है। कंडक्टर सरफेस की बात की जाए तो सरफेस स्मूथ रहने की वजह से हमारा कोरोना लॉस हमेशा घट जाता है। और मेरा अगर कंडक्टर जो सरफेस है रफ रहा, यानी उस पर धूल जम गई है, बर्फ जम गया है, स्क्रैचिंग हो गई है, तो उसके वजह से जो कोरोना है हमेशा बढ़ जाता है। आइए आगे देखते हैं, और कौन कौन फैक्टर पे डिपेंड करता है। जैसे कि कंडक्टर के बीच का स्पेस, अगर फार्मूले का देखा जाए तो फार्मूला होता है P1/D। जो कोरोना लॉस है हमेशा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है √1/D के। तो आप देख सकते हैं कि अगर हम लोग डिस्टेंस बढ़ाएंगे तो कोरोना लॉस घट जाएगा, तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। और फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो कोरोना लॉस f+25 के प्रोपोर्शनल होता है। ये तो आपका एक फार्मूले की मदद से हो गया, लेकिन एक बात आप यहाँ नोट कर सकते हैं कि डीसी के केस में भी कोरोना होता है, लेकिन एसी के रिस्पेक्ट में कम होता है। अगर डीसी के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो यहाँ अगर 0 मान ले तब पर भी कोरोना लॉस है। तो ये आप नोट कर सकते हैं कि डीसी के केस में भी कोरोना होता है और एसी के केस में भी होता है, लेकिन डीसी के केस में कम होता है। कंडक्टर रेडियस की बात की जाए तो हम लोग जान सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है रेडियस के। तो जब भी हम लोग रेडियस बढ़ाएंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड घटेगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड घटेगा तो हम लोग देख चुके हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड घटेगा तो कोरोना लॉस भी घटेगा, क्योंकि दोनों एक तरह से प्रोपोर्शनल है। तो ये आप नोट कर सकते हैं। और रेडियस घटाएंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगा, कोरोना लॉस भी बढ़ जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि रेडियस कैसे अहम रोल प्ले कर रहा है इसमें। और बात की जाए इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज की, तो आइए देखते हैं क्या होता है डिसएडवांटेज। इफिशिएंसी की बात की जाए तो इफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है, आउटपुट बाय इनपुट। और इसको हम लोग लिख सकते हैं आउटपुट प्लस लॉसेस। जब भी लॉस होगा, कोरोना क्या है, लॉस है ट्रांसमिशन लाइन में, जब भी लॉस बढ़ेगा तो इफिशिएंसी घटेगा। यहाँ से आप देख सकते हैं जब भी लॉसेस बढ़ते हैं ट्रांसमिशन लाइन में तो इफिशिएंसी घटता है। रेडियो इंटरफेरेंस बढ़ जाता है, इसके कारण कोरोना की वजह से ओजोन गैस क्रिएट होता है, जिसके कारण हमारा जो कंडक्टर का लाइफ स्पैन है वो घट जाता है। ओजोन गैस क्या करता है, केमिकल रिएक्शन करता है, जिसके कारण हमारा जो कंडक्टर है वो कोरोजिव नेचर का हो जाता है और हमारा कंडक्टर का लाइफ स्पैन घट जाता है। जो इफेक्टिव कैपेसिटेंस है वो इंक्रीज कर जाता है। और एक एडवांटेज ये है कि जब भी हमारे ट्रांसमिशन लाइन में सर्ज आता है, सर्ज उसे कहते हैं जो सडन चेंज इन द वोल्टेज। जैसे एग्जांपल आप ले सकते हैं लाइटनिंग स्ट्राइक, सडन चेंज इन द वोल्टेज आता है तो क्या करता है कोरोना, वो अपने फॉर्म में ले लेता है उसको, सर्ज को कोरोना लॉस के फॉर्म में लेके उसको डिसिपिएट करा देता है। तो ये इसका एडवांटेज है। एक तरह से और भी एडवांटेज है कि जब भी कोरोना होता है तो ट्रांसमिशन लाइन में एक वर्चुअल कंडक्टर की तरह काम करने लगता है, जिससे हमारा डायमीटर बढ़ जाता है और स्ट्रेस बिटवीन द कंडक्टर वो घट जाता है। मेथड ऑफ रिडक्शन देखते हैं, कैसे कैसे मेथड है जो हम लोग उसे रिड्यूस कर सकते हैं कोरोना को घटाने में। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कंडक्टर साइज, जैसे कि हम लोग पिछले स्लाइड में देख चुके हैं, जब भी कंडक्टर का साइज बढ़ाएंगे या डायमीटर बढ़ाएंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड घटेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड घटेगा तो कोरोना भी घटेगा। यहाँ से आप कंडक्टर का साइज बढ़ा सकते हैं तो कोरोना घट सकता है। और एक और काम कर सकते हैं कि कंडक्टर के दोनों के बीच का स्पेस घटा सकते हैं। आप फार्मूले की मदद से देख सकते थे कि कोरोना लॉस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है √1/D का। तो डिस्टेंस बढ़ाएंगे तो कोरोना लॉस घट जाएगा। और एक काम कर सकते हैं कि बंडल कंडक्टर यूज़ कर सकते हैं। जब बंडल कंडक्टर यूज़ करेंगे तो हमारा जो GMR है, ज्योमेट्रिकल मीन डिस्टेंस,
जी रेडियस, तो रेडियस मेरा बढ़ जाएगा, मतलब डायमीटर बढ़ जाएगा, तो उसके कारण हमारा कोरोना डिस्चार्ज घट जाएगा। तो और भी बहुत सारे मेथड है जिससे हम लोग कोरोना रिड्यूस कर सकते हैं, जैसे कोरोना रिंग हो गया, एक्सपेंडर CSR हो गया, और बहुत सारे चीज़ है, लेकिन अधिकतर हम लोग कोरोना रिंग और बंडल कंडक्टर जैसे मेथड का यूज़ करते हैं। होप आप लोग को सब समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन थैंक यू।